20 जुलाई 2023 को ठीक सुबह 10:20 पर देश भर के लोगों के स्मार्टफोन पर एक इमरजेंसी अलर्ट का मैसेज आया। अगर आपको भी ये मैसेज आया हो तो घबराने की कोई ज़रूरत नहीं, क्योंकि एक सिर्फ टेस्टिंग थी। ये अलर्ट सरकार के टेलीकॉम विभाग की ओर से जारी किया गया था। इस संबंध में एक डिटेल्ड सर्कुलर को पब्लिश किया गया। इसके ज़रिए से आने वाले समय में हमें आपातकालीन स्थिति की जानकारी मिलेगी, जैसे मौसम, तूफान, कानून व्यवस्था, आग लगने और महामारी जैसे तमाम मुश्किलों से जुड़ी बड़ी जानकारी कुछ फिक्स्ड एरिया के लोगों को एक साथ एसएमएस के ज़रिए दी जाएगी। अमेरिका, जर्मनी, इटली, कनाडा और ऑस्ट्रेलिया के बाद भारत ऐसा छठा देश बन जाएगा जिसके पास ऐसा चेतावनी देने का सिस्टम होगा।